गुड मॉर्निंग गाइस, मैं हूँ टेक्निकल लौंडा। मैं हूँ तो एक बार फिर वही एनर्जी के साथ हम लोग आए हैं। ठीक है, तो ये जो वीडियो में आज मैं दिखा रहा हूँ आप लोग को, HP क्या है, P1566। ठीक है, P1566 प्रिंटर मॉडल। ठीक है, इसका प्रॉब्लम है वो, जैसे इसको ऑन कर रहे हैं वो खड़ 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 करके कुछ साउंड कर रहे हैं। तो वो साउंड किसका रहता है? जो गियर रहता है ना, जो चक्री रहता है गोल गोल जो घूमता है पूरा रोलर वगैरह, तो वो गियर की वजह से वो साउंड आता है। तो गियर को घुमाता है मोटर। तो मोटर क्या है, उसका ग्रिप घिस जाता है घूम घूम के, है ना। काफ़ी दिनों के बाद ये प्रॉब्लम आता है, बहुत दिनों के बाद, जब बहुत प्रिंट आप निकाल लेते हो तो क्या है, वो गियर घूम घूम के उसका ग्रिप जो है वो घिस जाता है, तो प्रॉब्लम वो आता है। तो कैसे आता है, कैसे साउंड करता है, वो दिखा रहा हूँ मैं आप लोग को। ठीक है, कोई भी प्रिंटर का हो, लेज़र जेट प्रिंटर या कलर वाला कोई भी, अगर ऐसे गियर वाला साउंड करता है तो उसका मेन प्रॉब्लम उसी का होता है, गियर साइड से। ठीक है, गियर घिसने की वजह से ही वो प्रॉब्लम आता है, या गियर टूट जाता है, जो भी है, लेकिन गियर से रिलेटेड आता है। तो इसको मैं ऑन करता हूँ, पीछे पावर केबल लगा हुआ है। अब देखिए, ऑन करूँ मैं, देखा ये जादू। बंद कर देता हूँ भैया, वरना क्या होगा, एक के बदले में दूसरा कुछ खराब हो जाएगा। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम आ रहा है, ऐसा साउंड कर रहा है। और सुनो एक बार और सुन लेते हैं ना, मजा आ रहा है ना। क्या प्रिंटर हमारा थोड़ी ना, दूसरे का। ठीक है, तो ज़्यादा नहीं करते, है ना। कस्टमर हमारा भगवान होता है भाई। तो हाँ, क्या करें फिर। ये जो प्रॉब्लम है, ये राइट साइड तरफ देखिए, इसका गियर लगा रहता है। कोई भी प्रिंटर में, अधिकतर ज़्यादातर प्रिंटर में राइट साइड में गियर लगा रहता है। अगर वो आपको जानना है किधर गियर लगा क्या है, तो कॉटरेज आपको निकालना है। और देखिए ये कॉटरेज, और देखिए कॉटरेज के जो ड्रम का जो गियर रहता है ना, ये देखिए, ये ब्लैक वाला पार्ट चक्री टाइप का। ठीक है, ये दिख रहा है। तो ये जो है गियर है, तो ये किस साइड है, इधर लगा रहे हैं, तो किधर है, राइट साइड में। तो इसी साइड है इसका गियर। ठीक है, तो हम लोग राइट साइड के पैनल को खोलेंगे, स्क्रू यहाँ के खोलेंगे, और हर प्रिंटर जैसे खुलता है वैसे ही ये भी खुलेगा। कैसे, यहाँ का स्क्रू निकाल, पहले तो बंद कर देंगे इसको। और यहाँ पे देखिए स्क्रू लगा था, मैं निकाल दिया हूँ। स्क्रू लगा था, उसको निकालने के बाद इसको ऐसे साइड से माइनस वाला स्क्रू ड्राइवर लेके, या फिर टेस्टर तो हो गई अपने घर में, है ना, तो वो यहाँ से डाल के अपने को इसको बाहर ऐसे कर लेना है। फिर ये बाहर जैसे निकलेगा थोड़ा सा, इसके बाद इसको आगे तरफ ढकेल देंगे ऐसे। ठीक है, तो आगे ढकेलने क्या है, यहाँ पे लॉक रहता है, ये तो लॉक फंसा रहता है, तो डायरेक्ट ऐसे नहीं खींचना है, हल्का सा खींच के आगे ढकेलना है, फिर निकालना है। ठीक है, तो इसको साइड रख देते हैं। और इसका प्रॉब्लम फिर है, जो इसको खोलते हैं। अब यहाँ पे भी देखिए, ये जो सेक्शन है यहाँ पे लगा रहता है, ये प्लेट के अंदर पूरा इसका गियर। ठीक है, ये मोटर है। कुछ मॉडल्स में, प्रिंटर में क्या है, मोटर रहता है और ये बेल्ट नहीं रहता, डायरेक्ट मोटर से अटैच रहता है सब गियर। तो यही वाला मोटर ख़राब होता है। ठीक है, उसका ग्रिप घिस जाता है। जैसे कि ये दिखा रहा हूँ, HP 10, 20, 1005 वगैरह में लगता है, कैनन LBP 2900 में। तो इसमें ये वाला मोटर लगता है डायरेक्ट, इसी में सब गियर एक दूसरे अटैच रहते हैं। ठीक है, तो इसका ग्रिप देखिए आप लोग, घिसा हुआ दिख रहा है आप लोग को, ये पूरा घिस गया, छोटा हो गया है, देखिए। ठीक है, वीडियो में अगर समझ नहीं आ पाया रहा होगा तो सॉरी उसके लिए। तो ये ऐसा घिसता है। लेकिन ये जो प्रिंटर अभी मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, ये है बेल्ट वाला, है ना। इसका मोटर जो है ये बेल्ट से अटैच हुआ है। तो जो उसमें गियर में अटैच हुआ है बेल्ट, वो वाला घिसा होगा, है ना, 100%। तो देखते हैं, इसका सब स्क्रू खोल लेंगे जहाँ जहाँ पे लगा होगा, 1 2 3 4। तो इसका मैं 2 ठो खोल लिया, और 2 ठो अभी मैं खोलता हूँ इसको, जब तक वीडियो पॉज। ठीक है, इसका खुल गया ये प्लेट का स्क्रू। अब इसको निकालेंगे हम लोग आराम से, क्योंकि इसके अंदर में स्प्रिंग जो लगा रहता है वो फट से फेंका जाता है इसको खोलते ही। ठीक है, तो इसको आराम से हम लोग हल्के से एक तरफ झुका के इसको खोलेंगे। देखिए स्प्रिंग इसका गिर ही गया नीचे। चलो मैं उसको उठाता हूँ। और ये इसका गियर वगैरह है, देखिए इस तरह से। तो इसका गियर कैसे लगा रहता है, क्या है, वो सबको एक बार आप लोग फ़ोटो खींच लेंगे, नहीं तो फिर सब निकाल देंगे तो आप लोग कन्फ्यूज़ हो जाओगे कहाँ पे क्या कैसा लगेगा। खैर, मैं तो हूँ आप लोग को बताने के लिए कैसे क्या करना है, फिर भी, लेकिन है ना, कभी कभी वीडियो में देखने के बाद भी समझ नहीं आता, तो वो फिर आप लोग फ़ोटो वोटो खींच लीजिएगा। तो इसका देखिए, कौन यहाँ पे ये अटैच हुआ है, ये वाला जो गियर है,
ये सबको घुमाता है, ठीक है। तो इसको मैं निकाल के आप लोग को दिखा रहा हूँ, यही घिसा हुआ है। तो तू मान मेरी जान। देखिए इसको मैं निकालता हूँ, पहले बेल्ट को निकाल लेते हैं। बेल्ट को निकालने के लिए खींच के अपने तरफ थोड़ा सा घुमाएंगे, निकल जाएगा। और इसको निकालते हैं भाई साहब को, जो बेरहमी से घिस चुका है। ये देखिए इसका जो ग्रीप है, ये इसको मैं दिखा रहा हूँ आप लोग को सामने ला के। ये जो ग्रीप है, ये चपरी इसका, ये घिस चुका है। ये आप लोग देखिए, इसका ये साइड का देखिए, ये वाला ये कैसे बड़ा बड़ा दिख रहा है, और ये पूरा घिस गया है ना, आप लोग को दिख रहा होगा अच्छे से, है ना। तो यही गियर को अपने को रिप्लेस करना होगा, चेंज करना होगा। ये चेंज करने के बाद फिर वापस इसमें फिट कर देंगे, प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो जाएगा। तो नया गियर हम लोग लगाते हैं, और गियर का प्राइस है वो अलग अलग एरिया में अलग अलग रहता है। बाकी आप लोग को ख़रीदना है तो ऑनलाइन में लगाया हुआ हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक, वहाँ से आप लोग ख़रीद सकते हो, ठीक है। तो चलिए, ये गियर दूसरा मैं चेंज कर लिया, और देखिए इसका ग्रिप प्रॉपर है। एक मिनट, इसको मैं सेट कर देता हूँ। आ जाओ, ये देखिए कैमरा सेट हो गया, और इसका ग्रिप पूरा अच्छे से है। ये न्यू नहीं है, पुराना ही है, किसी और प्रिंटर का मैं लगाया हूँ, अभी फ़िलहाल नहीं है तो फिर, है ना। तो इसका ग्रिप सही रहना चाहिए, ये गियर पूरा इसका। तो ये दूसरा वाला है, ये गियर मैं चेंज कर रहा हूँ। देखिए वो वाइट कलर में था, ये ब्लैक कलर में है ना। इसको इसके जगह पे लगा देते हैं, उसके बाद बेल्ट लगाएंगे। जूम करूँ, चलो आप लोग के लिए थोड़ा सा जुगाड़ और अच्छे से कर देता हूँ। तो ये बेल्ट लगाएंगे हम लोग यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से इसको इसमें लपेट लेते हैं, या फिर इधर से करते हैं। पहले यहाँ मोटर में लगा दो, मोटर में लगाने के बाद फिर यहाँ ऐसे रख के इसको यहाँ करके इसको घुमा दो, ये लग जाएगा, ठीक। लग गया बेल्ट इसका, ठीक है। अब बेल्ट लगने के बाद इसका गियर लगाएंगे। देखिए ये बड़ा होल वाला है, ये लगेगा यहाँ पे नीचे में, इस सेट कर देते हैं। कैसे लगेगा, पहले ऊपर वाला मैं लगा देता हूँ, इसको यहाँ पे करके, ये रहेगा कहाँ, यहाँ पे इसको लगा, और ये वाला जो है इसको यहाँ पे सेट करो, ये गियर लग गया, ठीक। तू मान मेरी ये अंदर तरफ रहेगा, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है इसका लंबा निकला हुआ है, ये अंदर रहेगा। अभी हमको निरीक्षण किए तो ये समझ आया। इसको लगा, ये लगा, चलो ये सेट हो गया। आगे बढ़े, अब यहाँ पर का गियर है, कहाँ है वो, ये गियर यहाँ पे लगेगा। तू मान मेरी जान, यहाँ पे लगा। उसके बाद लगेगा यहाँ पे स्प्रिंग, पतला वाला स्प्रिंग यहाँ पे रहेगा, और ये वाला जो स्प्रिंग है ये रहेगा ये गियर में।
ये रहेगा यहाँ पे। चलो इसको लगाते हैं। और ये गियर रहेगा यहाँ पे, और ये गियर रहेगा यहाँ। ठीक है, तो ये लग गया बरोबर। ये ऐसा लगेगा। ये स्प्रिंग हमको यहाँ पे फंसाना है, तो स्प्रिंग फंस ही नहीं रहेगा। कैसे करें इसको? दबाते हैं, फंसाना तो पड़ेगा अपने को। इसको यहाँ पे रख के ऐसे करना होगा। क्या करें? मैं परेशान हो गया। तू मान मेरी जान। चलिए सब सेट हो गया। बस स्प्रिंग थोड़ा लफड़ा कर रहा है, इसको आप लोग को पकड़ के थोड़ा सा एडजस्ट करके आप लोग को लगाना होगा। सब तरफ बराबर बैठा है कि नहीं वो आप लोग को चेक करना होगा। और ख़ास करके वहाँ पे अच्छे से चेक करना जहाँ पे स्क्रू लगता है। ठीक है, जहाँ जहाँ पे स्क्रू लगता है वहाँ पे अच्छे से चेक कर लेंगे कि वहाँ पे बैठा है कि नहीं बैठा है। और जो स्प्रिंग फंस रहा था उसको मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ। ठीक है, वो भैया भी प्रॉपर बैठ गया है। बस फिर अपने को स्क्रू टाइट करना है। स्क्रू टाइट करते हैं। तो मान मेरी यहाँ पे स्क्रू लगा लेंगे। जहाँ जहाँ पे स्क्रू लगा था वो लगा लेंगे सब। ठीक है, इसको भी टाइट कर लेते हैं। चल इसको लगा। तू मान मेरी जान। अब यहाँ पे लगेगा। बहुत जल्दी इसको फिर टाइट करके हम लोग चेक करेंगे और नतीजा देखते हैं गियर चेंज करने के बाद। तो देखिए अभी मैं ये ऑन कर लिया हूँ, सॉरी फिट कर लिया हूँ। और प्रिंटर को केबल लगा दिया यहाँ पे। अब ऑन करते हैं। देखना साउंड जो है वो हमारा नहीं आएगा। ये देखिए, ठीक है, ये गियर घूम रहा है। देखिए यहाँ पे ये घूम रहा है, कुछ भी ऐसा साउंड नहीं कर रहा है जैसे पहले आ रहा था खड़खड़ खड़खड़ करके। ठीक है, तो वो गियर घिसा था, उसी की वजह से प्रॉब्लम था। ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया आप लोग का। और अगर नहीं हुआ होगा, कुछ और प्रॉब्लम कर रहा होगा, तो फिर आप लोग मेरे को कमेंट करना। और अगर वो गियर घिसा नहीं रहेगा तो कोई और दूसरे गियर को देखना, वो तो घिसा नहीं है। ठीक है, लेकिन गियर से रिलेटेड ही ये प्रॉब्लम रहेगा। किसी किसी का बेल्ट टूट गया रहता है ना, तो बहुत सारे प्रॉब्लम रहते हैं। तो वो कंडीशन वाइज फिर उसमें अपने को काम करना पड़ता है। लेकिन एक आइडिया मिल जाएगा इससे कि उस चीज़ का आपका प्रॉब्लम है। ठीक है, मैं 2-3 बार इसको ऑन ऑफ कर डाला हूँ, प्रॉब्लम वही आ रहा है, मतलब सॉल्व हो चुका है प्रॉब्लम। साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, देखिए है ना, हल्का सा साउंड कर रहा है जैसे नॉर्मली आता है उसमें। तो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। और आप लोग कमेंट्स करिए, लाइक करिए, शेयर करिए।
सब्सक्राइब बोलने का तो ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बकवास। लास्ट काम रह गया, इसको फिट करेंगे, ठीक है। पहले इस तरफ लॉक रहता है तो सामने तरफ पहले लगाएंगे इधर, देखिए 1 मिनट जूम आउट करता हूँ मैं, ये ठीक, यहाँ पहले लगाएंगे इधर, फिर पीछे तरफ अपने को कुछ नहीं, बस ये ढकेल लेना है ऐसे, ये लग गया, ठीक है। स्क्रू जो निकाले थे वो टाइट कर दो, बाय बाय।